अरे ये देखो दोस्तों, यहाँ पे तो चिंकी और मिंकी का मम्मी जी, ये देखो नल के सामने खड़ी हुई है। ओ नो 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 नो, मगर चिंकी मिंकी कहाँ पे है मम्मी जी? चिंकी मिंकी को नहीं दिख रहा है। ये देखो दोस्तों, ये है चिंकी और ये है मिंकी, बहुत बढ़िया है। और चिंकी मिंकी भी देखो बर्तन लेके जाने के लिए प्रस्तुत हो गया है। देखो उसका मम्मी जी के पास जाएगा चिंकी और मिंकी। और देखो उसके सामने देखो एक बतख, चिंकी के सामने एक बतख और मिंकी के सामने एक बतख। वाह, देखो दोनों के सामने दो दो बतख आई हुई है। वाह, बहुत बढ़िया है। देखो दोस्तों, ये लोग लगता है उसका मम्मी जी के पास जाने के लिए तैयार हो रही है। ओ नो, ये देखो दोस्तों, ये तो कोई शेर है। ये देखो एक शेर आई हुई है। देखो चिंकी का बतख के सामने एक शेर और मिंकी का बतख के सामने एक बाघ। ओहो, ये लोग क्यों आई हुई है? लगता है दोस्तों ये बतख को पकड़ने के लिए ये दो शेर और बाघ आई हुई है। दोस्तों हम लोग को जल्दी से बाघ को और शेर को भगाना पड़ेगा यहाँ से। ओहो, ओ देखो दोस्तों, वाह बहुत बढ़िया है। अपना मदद के लिए कौन आ चुका है? ये देखो दोस्तों, ये तो कोई तोप कमान है। वाह, बहुत बढ़िया है। तोप कमान ताक लगे के खड़ी है। देखो किसके ऊपर? बाघ के ऊपर। बहुत बढ़िया है। तोप कमान, तुमने तो बहुत बढ़िया काम किया। आ जाओ, तुम मेरे पास आ जाओ, मैं भगाता हूँ इस बाघ को। ठाए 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 ठाए, जगो, बाघ को तो मैंने भगा दिया है। जाओ जाओ जाओ, भागो यहाँ से। वाह, बहुत बढ़िया है। हाँ, इस दो जंगली जानवर को हम दूर कहीं पे छोड़ के आएंगे। यहाँ पे रुको, जाओ। और चिंकी मिंकी, तुम अभी जा सकते हो तुम्हारा मम्मी के पास। और बतख, अरे तुम यहाँ पे क्यों खड़ी हो? चलो, तुम यहाँ पे तुम्हारे लिए तालाब बनी हुई है, जाओ तुम इस तालाब में जा सकते हो। बहुत बढ़िया है। हाँ, ये वाला बतख को भी हम लेके जाते हैं यहाँ पे। बहुत बढ़िया है। अरे ये देखो दोस्तों, यहाँ पे तो कोई हॉस्पिटल। वाह, बहुत बढ़िया है। अरे दोस्तों, इस हॉस्पिटल के सामने तो कोई एम्बुलेंस है नहीं। अरे एम्बुलेंस कहाँ पे है? हमको तो एम्बुलेंस चाहिए। वाह दोस्तों, ये देखो अपने पास देखो एक बकेट खिलौना है। वाह दोस्तों, किस किस को ऐसा खिलौना चाहिए? जल्दी से मेरे को सब्सक्राइब करके बताओ। वो एम्बुलेंस, ये देखो दोस्तों, यहाँ पे एम्बुलेंस। चलो एम्बुलेंस, तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? चलो, तुमको तो जाना है हॉस्पिटल में। चलो तुम यहाँ पे रुको। भुम भुम भुम। वाह, ये देखो दोस्तों, अपना एम्बुलेंस आ चुका है हॉस्पिटल के सामने। ओ नो, यहाँ पे क्या हो चुका है? ये देखो, ओहो, ये तो कोई ऑटो है। देखो ऑटो तो अपना गाड़ी चला दिया है किसके ऊपर? ये तो कोई रिक्शा है। अरे ऑटो, तुमने क्या कर दिया मेरे भाई? तुम देखो एक बेचारे रिक्शा वाले के ऊपर तुमने चढ़ा दिया है ऑटो। ओहो, ओ नो, ये देखो यहाँ पे और एक ऑटो। अरे ये ऑटो भी देखो। ओ, इसके ऊपर देखो कौन? इसके ऊपर तो ई रिक्शा चढ़ा दिया है। वाह, ये तो बहुत खतरनाक सिचुएशन है। इस ऑटो के ऊपर ई रिक्शा चढ़ा दिया है और ई रिक्शा के ऊपर देखो ऑटो चढ़ा दिया है। वाह, लगता है इसका बदला ये ई रिक्शा ले लिया है। बहुत बढ़िया है। ओ नो, ये कौन है? वाह, ये तो रिक्शा के ऊपर देखो डर के मारे कौन बैठी हुई है? ये तो कोई टेडी है। वाह दोस्तों, वाह बहुत बढ़िया टेडी है। अरे टेडी, तुम रुको यहाँ पे। बहुत बढ़िया है, तुम यहाँ पे रुके रहो और हम इस रिक्शा को अभी हटाएंगे। मगर हमको तो जेसीबी चाहिए दोस्तों। जेसीबी कहाँ पे मिलेगा? देखते हैं अपना बकेट के अंदर। ओ नो, ये देखो दोस्तों, ये तो कोई हेलीकॉप्टर है। ओ नो नो नो, हेलीकॉप्टर को हमको लेके जाएंगे। ये देखो हेलीपैड के अंदर। चलो, यहाँ पे हेलीकॉप्टर बना हुआ है। वाह, तुम यहाँ पे रुको। वाह, ये देखो अपना हेलीकॉप्टर आ चुका है हेलीपैड के ऊपर। ओ नो नो नो, और भी कुछ खिलौना अपना बकेट के अंदर है। दोस्तों, क्या क्या खिलौना चाहिए आपको? चाहिए ऐसा वाला कोई स्कूटी? वाह, बहुत बढ़िया है। ये तो मुन्नी वाला स्कूटी है। चलो, भूम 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 भूम। बहुत बढ़िया है, तुम यहाँ पे रुको। अभी हमको चाहिए एक जेसीबी। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे जेसीबी है। बहुत बढ़िया है, ऐसा वाला जेसीबी हमको चाहिए था इस ऑटो को ठीक करने के लिए। चलो रिक्शा वाला भाई, तुम आ जाओ आ जाओ, तुमको तो हम सीधा करने वाला है। वाह, ये देखो आ जाओ, तुम सीधा हो जाओ। बहुत बढ़िया है। देखो जेसीबी ने सीधा कर लिया रिक्शा को। अभी जेसीबी तुम चलो इस ऑटो को सीधा करो। बहुत बढ़िया है। हाँ, तुम सीधा हो जाओ। देखो, वाह, जेसीबी तो बहुत काम का मशीन है। जेसीबी, तुमने बहुत बढ़िया काम किया। तुम यहाँ पे रुको। ऑटो, तुम चलो, घर चलो। भूम भूम भूम, जाओ यहाँ पे जाओ। और काला पीला वाला ऑटो, तुम जाओ आपका दूसरे ऑटो के ऊपर। बहुत बढ़िया है। हाँ, मैंने अभी रिक्शा को सीधा कर दिया है। चलो, भूम भूम भूम, तुम भी जाओ इसके पीछे। बहुत बढ़िया है। और जेसीबी यहाँ पे रुको।
वाह फ्रेंड्स, ये देखो यहाँ पे देखो कितने सारे खिलौना है। वाह दोस्तों, आप किस किस को कौन सा वाला खिलौना चाहिए जल्दी से मेरे को सब्सक्राइब करके बताओ। ओ ये देखो दोस्तों, ये है कोई नाव। अरे नाव यहाँ पे क्या कर रही है? नाव को तो जाना चाहिए तालाब के अंदर। चलो तुम तालाब में चलो। हाँ ये तालाब तुम्हारे लिए बना हुई है, तुम यहाँ पे रुको।